شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ساتواں اصول ہم نے پڑھا کہ تم اپنے جھگڑے کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیرو. اس کی دلیل ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 69، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی، اور تم میں سے جو حکمراں ہیں ان کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. پھر اگر تم آپس میں کسی چیز کے بارے میں اختلاف کر بیٹھو تو اس کو اللہ اور رسول کی طرف پھیرو. اگر تم اللہ پر اور آخری دن پر ایمان رکھتے ہو، یہ انجام کے لحاظ سے زیادہ بہتر ہے اور زیادہ اچھا ہے. یہ اصول بہت اہم ہے اور اس کے تحت دوسری چیزیں بھی آتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کے بارے میں دوسری جگہوں پر بھی تنبیہ کی ہے اور تفصیل بیان کی ہے. سورہ شورا کی آیت نمبر 10 میں اللہ نے کہا وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ. وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ، اور جو چیز بھی ہو جس میں تم اختلاف کرو، اور وہ چیز جس میں تم نے اختلاف کیا تو اس کا حکم اللہ کی طرف. یہ تاکید ہے، ہر چیز اس میں داخل ہے. اس کے خلاف قدم اٹھانا یہ ایمان کے لیے خطرناک ہے کہ کسی کی طرف بھی رجوع کر لیا جو اللہ اس کے رسول کا حکم سنانے کے بجائے کسی اور چیز سے فیصلہ کرے، جس کی طرف رجوع کرنے میں اللہ اس کے رسول کی طرف پھیرنا نہیں ہے بلکہ اللہ اس کے رسول کے علاوہ کی طرف پھیرنا ہے. جس کے پاس اللہ اس کے رسول کے مطابق فیصلہ ملتا ہے اس کی طرف اس لیے مسئلے کو لوٹائیں گے کہ وہ اللہ اس کے رسول کا حکم سنا دے گا، ہم اللہ اس کے رسول کی طرف پھیر رہے ہیں. لیکن اس کے خلاف کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 65 میں کہا فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. نہیں، تیرے رب کی قسم، وہ لوگ مومن نہیں ہوں گے. ایمان کی نفی کیا، اگرچہ یہ نفی کمال کے لیے ہے. مومن نہیں ہوں گے یہاں تک کہ آپ کو حکم بنائے، جج بنائے، فیصلہ کرنے والا بنائے. فی ما شجر بینہم، اس چیز میں جو ان کے درمیان اختلافی ہوئی. ثم لا یجدو فی انفسہم حرج مما قضیت، پھر اپنے دلوں میں اس کے بارے میں کوئی تنگی نہ پائیں جو آپ نے فیصلہ کیا. یہ بھی بہت بڑی تنبیہ ہے، اللہ اس کے رسول کا جو فیصلہ آئے دل میں اس کے بارے میں کوئی تنگی نہ ہو، جتنا بھی سخت ہو دل اس پر راضی ہو. دل اگر اس پر راضی نہیں، دل تنگی کا شکار ہے، تو یہ اللہ کے فرمان کے خلاف ہے. پھر اپنے دلوں میں کوئی حرج، کوئی تنگی نہ پائیں اس چیز کے بارے میں جو آپ نے فیصلہ کیا. پھر مزید تاکید کی وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، اور تسلیم کریں. تسلیم کرنا تاکید کے طور پر ہے کہ اس کو صحیح صحیح تسلیم کریں، کامل تسلیم کریں. کہیں سے اس کے خلاف نہ دل میں تنگی ہو اور نہ ہی ظاہری طور پر اعراض ہو. یہ بڑی سخت تنبیہ کی ہے، ایمان کو نقصان پہنچانے والی چیز ہے. ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما،
कोई तंगी ना पाए अपने दिलों में उस चीज़ के बारे में जिसको जिसके बारे में आपने फैसला किया। अगर दिल में तंगी आती है तो आदमी अल्लाह से डरे, अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करे अपने ईमान को बचाने के लिए। चेहरा अगर बिगड़ता है तो अल्लाह से खौफ खाए, अपनी हालत पर वो आंसू बहाए, अल्लाह से तौबा करे, अल्लाह मुझे माफ कर, मेरे दिल में नापसंदीदगी आ रही है, मेरा चेहरा खुश नहीं है, वो जाने के अल्लाह के हुक्म के खिलाफ उसके दिल में कोई चीज़ पैदा हो रही है, उसके चेहरे पर आ रही है, ताकि अपने ईमान को बचाए। और अगर वो तंगी पाकर के भी खुश है, अच्छा समझता है, राजी होता है, तो ये उसके लिए इतना ही खतरनाक चीज़ होगी, क्योंकि ईमान को नुकसान पहुंचाने वाली चीज़ कोई छोटी मामूली चीज़ नहीं है। इसमें और बड़ा मसला, अल्लाह उसके रसूल के अलावा से फैसला कराने, गैर शरई कवानीन और गैर शरई कवानीन, शरई कवानीन के होते हुए गैर शरई कवानीन से फैसला कराना, वो चाहे मुसलमानों का गैर शरई कानून हो, चाहे गैरों का गैर शरई कानून हो, जो कवानीन जो उसूल ज़वाबित अल्लाह की तरफ से नहीं है, किसी ने भी बनाया मखलूक के, कोई मुसलमानों का हो और कोई गैरों का हो, वो गैर शरई कानून है, उसकी गुंजाइश नहीं, क्योंकि उसकी वजह से जब आदमी दूसरे कानून को मानेगा तो अल्लाह उसके रसूल का कानून, अल्लाह उसके रसूल की वही, अल्लाह उसके रसूल की तालीमात और कुरान सुन्नत जो असल में अल्लाह की वही हैं, वो वही चली जाएगी, वो मतरूक और मरदूद हो जाएगी, और वो दुनिया का अच्छा से अच्छा कानून भी कितना भी काबिल तारीफ हो, वही अके दर्जे को नहीं पहुंच सकता, वही है खता से पाक चीज़ है, अल्लाह की वही हर खता से इज्तिहाद से पाक चीज़ है, उसमें गलती का शायबा भी नहीं, गलती का शुबा भी नहीं। और मजीद यह कि अल्लाह ताला ने जो बात बयान की है अल्लाह की शरीयत के अलावा से फैसला कराने वालों के बारे में, करने वालों के बारे में, वो बड़ी दर्दनाक है। सूरह मायदा की आयत नंबर 44 में अल्लाह ने फरमाया, ओमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फ़ौलाइका हुमुल काफिरून, और जो शख्स उस चीज़ से फैसला ना करे जो अल्लाह ने उतारा है तो यही लोग काफिर हैं। ये इतना सख्त अल्लाह का फैसला है, जो अल्लाह ने उतारा है उससे फैसला नहीं, उसको छोड़ करके उस किसी और चीज़ से फैसला, अल्लाह का हुक्म यही है, चाहे कोई कुछ भी कहे मगर अल्लाह का क्या फैसला अल्लाह के फरमान के मुताबिक हो। और आयत नंबर 45 में, सूरह मायदा की आयत नंबर 45 उसके बाद वाली आयत में, कौमल याकुम बिमा अंज़लल्लाहु फ़ौलाइका हुमुल ज़ालिमून, और जो उस चीज़ से फैसला न करे जो अल्लाह ने उतारा है तो ये लोग ज़ालिम हैं। दुनिया भले तारीफ करे मगर ऐसा इंसान ज़ालिम इंसान है, गुनाहगार इंसान है, जुल्म कर रहा है जिसकी सज़ा ख़तरनाक है। आयत नंबर सूरह मायदा की आयत नंबर 47 में कहा, उमल याकुम बिमा अंज़लल्लाहु फ़ौलाइका हुमुल फ़ासिकून, और जो उस चीज़ से फैसला ना करें जो अल्लाह ने उतारा तो यही लोग फासिक हैं। जो शरी कवानीन को छोड़ के फैसला करने वाले हैं, चाहे कोर्ट में बैठे हों और चाहे मस्जिद में बैठे हों और चाहे किसी ऑफिस में बैठे हों, अल्लाह का फरमान सब कुछ है। जो भी उस चीज़ से फैसला ना करे जो अल्लाह ने उतारा,
काफिर है, जालिम है, फासिक। आजकल गैर शरई कवानीन से फैसला करने वालों को की बड़ी तासीम की जाती है। फलां जज है, जज की नौकरी मिली है, जज का रुतबा मिला है, मगर ईसाइब इन आयतों की रोशनी में उनका मर्तबा जान रहे, उनकी सैलरी उनका वादा उनको बचाने वाला नहीं है। जो अपने बेटे को जज बना देता है, गैर शरई जज, तो ये भी जान ले कि किस रास्ते पर डाला है। उसके जज बेटे का रुतबा क्या है, शरई काजी को लोग भले सलाम ना करें, गरज उनको गालियां दे, मगर शरई काजी जो शरीयत से फैसला करने वाला है, वो कुफ्र से बचाने वाला है, वो जुल्म से बचाने वाला है, वो फिस्क से बचाने वाला है। और मुसलमानों पर वाजिब है, फर्ज है, कुफ्र से सलामती के लिए, ईमान की हिफाजत के लिए, कि अपने कौम में शरई काजी पैदा करें, शरई काजी शरई कुजात तैयार करें, और वाजिब है कि अपने मसाइल में उससे फैसला करें, अपने झगड़े को अल्लाह उसके रसूल की तरफ फेरें। जो भी है, अगर काजी नाम नहीं भी है, नहीं भी बना है, जो आलिम है, दीन है, अल्लाह उसके रसूल का फरमान जानता है, उनमें से जिनको बेहतर समझते ले जाए। और बाज जगहों पर सुना कोई आलिम दीन अपने तौर पर हिकमत के साथ कुरान सुन्नत से फैसला करते थे, मगर उनकी चुगलखोरी की गई, उनकी चुगलखोरी की गई, जिस चुगलखोर की सजा यह कि ला यदखुलुल जन्नत नमाम, चुगलखोर जन्नत में दाखिल नहीं होगा, कि उसकी चुगलखोरी कुछ लोगों के यहां की गई जिन्होंने दरवाजा बंद करा दिया, पाबंदी लगा दी, नहीं कर सकते। ऐसे लोग भी अपनी कौम में हैं, चुगलखोरी की गई, अब जाओ जाओ, तो मजबूरी है, अल्लाह उसके रसूल की तरफ भेजने का हुक्म है, इसके खिलाफ सब करो। भी कुछ दिन पहले ये खबर मैंने सुनी, हमारे एक शागिर्द ने फोन किया था, कोई औरत है, उसका शौहर जुल्म करने वाला है, बहुत सारे मसाइल हैं, ना तलाक के लिए तैयार, ना खुला के लिए तैयार, अभी क्या करें, मसाइल थे। तो उन्होंने बताया कैसा, या उसके पहले 20-25 साल से कर रहे थे आलिम साहब किसी इलाके में, और उसके बाद आखिरकार उनके ऊपर पाबंदी लग गई, नहीं ये अपनी कौम में ऐसे नालायक लोग हैं, नऊज़ बिल्लाह, बहुत ख़तरनाक मामला है। अल्लाह ताला ने सूरह निसा की आयत नंबर 60 और 61 में फरमाया, أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَنْ يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَنْ يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا। अल्लाह कहता है कि आपने उन लोगों को नहीं देखा जो दावा करते हैं कि वो उस चीज़ पर ईमान लाए जो आपकी तरफ उतारी गई है, और उस चीज़ पर जो आपसे पहले उतारी गई है, साहब अल्लाह की किताबों पर ईमान रखने का दावा करते हैं, लेकिन उनका अमल क्या है, युरीदू नहीं है तहाकम ताबूत, चाहते हैं कि ताबूत शैतान की तरफ मुकदमे को ले जाए। इधर अल्लाह की किताबें नाजिल हुई है, इन पर ईमान का दावा है, और मुकदमा ताबूत के पास ले जाए, अल्लाह उसके रसूल का बागी शैतान के पास ले जाएंगे। वक़्त उमिर वही अकफर होगी, हालांकि उनको हुक्म दिया गया है कि उसका इनकार करें, उसके साथ कुफ्र करें, ताबूत का इनकार वाजिब है, उनको छोड़ दें।
वो यूरिद शैतान बईदा, और शैतान चाहता है कि उनको दूर की गुमराही में मुबतला कर दे। ये जलालत है ये। और जब उनसे कहा जाता है कि उस चीज़ की तरफ आओ जो अल्लाह ने उतारी है और रसूल की तरफ आओ, रईत अल मुनाफिकी ने सुद्दू नाम का सुदूदा, तो आप मुनाफिकीन को देखेंगे कि वो आपसे एराज करते हैं, एराज करना भाग जाते हैं। रसूल का फैसला नहीं चाहिए, अल्लाह का फैसला नहीं चाहिए, भाग जाते हैं। अल्लाह ने उनको क्या कहा? मुनाफिक। ये मुनाफिकों का तरीका है, या तो असली मुनाफिक हैं या मुनाफिकीन के भाई हैं, उनके मुशाबे हैं। राई तल मुनाफिक, ये नहीं कहा कि राई तब उनको आप देखेंगे कि आपसे एराज करते हैं, कहा राई तल मुनाफिकीन सुदून का सुदूदा, आप मुनाफिकों को देखेंगे कि वो आपसे एराज करते हैं। एराज करना, अल्लाह ने उनके बजाय उनका नाम भी बता दिया मुनाफिकीन। ये अंजाम है। शरीफ फैसला कराएंगे, क्या होगा? नाक कट जाएगी, इज्जत खाक में मिल जाएगी उनके हिसाब से। अल्लाह के यहाँ इज्जत खाक में नहीं मिलेगी, अल्लाह के हुक्म पर अमल करेंगे, अल्लाह के यहाँ इज्जत नहीं जाने वाली। और जो जिसको इज्जत समझ रहे हैं वो चार दिन की है, उसके बाद कभी अल्लाह ऐसा जलील करता है कि मरने के बाद भी वो रुसवाई मिटती नहीं है, उसका अंजाम बुरा होता है। और दुनिया से जाने के बाद तो अल्लाह के यहाँ फैसला सही फैसला रखा है। चलिए फैसला कराएंगे तो हो सकता है कि कुछ माल चला जाए, माल फानी है, जाना ही है सब, कुछ ज़मीन चली जाए, कोई घर चला जाए, कोई तिजारत चली जाए, क्या चला जाएगा? सब जाने वाला है, आज नहीं तो कल जाएगा, लेकिन ईमान नहीं जाएगा अगर सही शरीफ फैसला कराएंगे तो। मुनाफिकीन की मुशावरत इख्तियार करने वाले नहीं बनेंगे। ईमान सलामत रहेगा तो दुनिया के सारे मालों से बड़ी नेमत है, बड़ी दौलत है ईमान। और इज्जत वो है जो अल्लाह के यहाँ मिलेगी, और इज्जत वो है जो अल्लाह ताला दे। कि गाली देने वाला भी दिल में रखता है कि मैंने गलत किया, दूसरे का माल गसब करने वाला भी जानता है कि मैंने अच्छा नहीं किया। अल्लाह की दी हुई इज्जत दिलों में पैवस्त होती है, और अल्लाह की इज्जत वो है जो मरने के बाद भी मिलती है, और असली इज्जत वो है जो हश्र के मैदान में मिलेगी, अल्लाह की रजामंदी से मिलेगी, जहन्नम से नजात की शक्ल में मिलेगी। कि दुनिया में किसी ने कितना भी लूटा, कितनी भी ठोकर मारी, कितना भी जलील किया, मगर जलील करने वाला जब जलील होगा तो मजलूम के बारे में पता चलेगा कि हाँ ये है बाइज्जत, कि रब्बुल आलमीन सारी कायनात के मालिक ने आज इज्जत बख्शी है, आज मर्तबा दिया है, तो दुनिया के माल के चक्कर में ना पड़े, पहले ही से अपना अमल सलामत रखे। कितने लोग मौत के वक्त अपनी आखिर बर्बाद करके जाते हैं। अकेली बेटी है, आधा हिस्सा मिलेगा, बाकी आधा खानदान वालों को जाएगा, तो पहले ही से उल्टी हरकत शुरू कर देते हैं, दूसरे की दुनिया के लिए अपनी आखिरत खराब करते हैं। कि अल्लाह नियतों पर बाखबर नहीं है, कहीं भी चले गए जा कर के दूसरे के नाम से कर दिए, कुछ भी कर दिए तो चल जाएगा। उनकी बदनीयती का अंजाम ये होता है कि वो अल्लाह उसके रसूल से फैसला कराने के बजाय वो कहीं और चले जाते हैं, ताबूत के पास जा कर के उससे गलत है, हराम फैसला कराते हैं, और अपनी दूसरे की दुनिया के लिए, अपनी दुनिया के लिए भी नहीं, दूसरे की दुनिया के लिए अपनी आखिर तबाह कर देते हैं। इसका मामला बहुत ही ख़तरनाक है, और हमारे मुल्क में इसके बारे में बहुत मुतनब्बे रहने की ज़रूरत है। अपने यहाँ उलमा पैदा करें, उजात पैदा करें, अच्छे उलमा पैदा करें, जो दीन सिखाएं, जो शरीयत से फैसला करें, जिनकी तरफ रुजू करके अपने ईमान की हिफाजत कर लें। दीन नहीं सिखाएंगे, अच्छे उलमा पैदा नहीं करेंगे तो हम ही नहीं पैदा करेंगे तो हम कैसे मानेंगे? अब या तो
दाढ़ी और जुब्बे वाले को शेख बना करके कुछ भी फैसला कराएंगे, खुद भी गुमराह होंगे, दूसरे को भी गुमराह करेंगे, या कहीं और जा करके जलालत का शिकार होंगे। इन मसाइल को हल करने के लिए बर्दाश्त करना पड़ेगा। जिस फर्जे किफाया है, फरीजा है अदा किए तो सब अल्लाह के नजात पाए, फरीजा अदा नहीं किए तो सब गुनाहगार हो। कितने गांव हैं जहां शरीय से फैसला करने वाले और मौजूद हैं। जब जायजा लेंगे अपने मुल्क के इलाकों का तो खून के आंसू भी कम पड़ जाएंगे। ये हालत है। अगर कोई गैर शरी फैसला करा लिया या कर लिया, बाद में अल्लाह ने उसको समझ दी, तौबा करना चाहता है तो उसका क्या हाल है? ले लिया, किसी का मान ले लिया, कुछ भी कर दिया, कैसे भी डिग्री हासिल कर ली, अभी उसका क्या हाल है? उस आदमी की तौबा में से है जिसका जो हक लिया उसको लौटा है या उससे हलाल करा ले। अहले नबी में एक मसला हुआ था, वो किस्सा सुना देता हूँ, बुखारी और मुस्लिम में है। एक सहाबी का बेटा एक सहाबी के घर में मुलाजिम था, उनकी बीवी से जिना कर लिया। वो बीवी है तो शादीशुदा है, ये कुंवारा जानी बेटे के बाप आए और उन्होंने अपने बेटे को बचाया, 100 बकरियां दी और एक लौंडी दी, ऐसे जैसे कोई भी बचाने के लिए कुछ भी करता है, क्योंकि वो उस औरत का शौहर जो सहाबी थे वो छोड़ने वाले नहीं थे या लोग पकड़े थे। 100 बकरियां और एक लौंडी दी, फिर उसने उलमा की तरफ रुजू किया, कहा तुम मसाल तो रिजाल मिन इल्म फाखबरूनी अन आलम जल्द में तकरीबा वालम रहा वो आलम रहते हाल अल रज। फिर मैंने अहले इल्म में से कई लोगों से पूछा, ये बुखारी की हदीस है और इससे उलमा ने इस्तदलाल किया है कि हदे नबी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा बहुत से उलमा थे, नबी सल्लम के अलावा का रिजाल मिन अहले इल्म, रिजाल रुजुल की जमा है, अहले इल्म में से कई लोगों से पूछा, इसका मतलब कई उलमा थे। और आकर के नबी सल्लम को भी बताया, नबी सल्लम भी मुफ्ती थे, दूसरे भी फतवा देते थे, लेकिन एक मुफ्ती और एक काजी है, काजी फैसला करता है वो फतवा भी देता है, मुफ्ती वो फतवा दे देगा जाओ तुम अपना कर लो फैसला, वो नहीं, उसमें जिम्मेदारी ज्यादा है। आकर के नबी सल्लम को बताया, फिर मैंने उलमा से रुजू किया तो उलमा ने बताया कि मेरे बेटे पर 100 घोड़े और 1 साल की जलावतनी है गाँव से बाहर निकालना, और इसकी बीवी पर रजमा है, पत्थर से मार के खत्म कर दे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फैसला किया पूरा सुना और कहा था कि अल्लाह की किताब से फैसला कीजिए, अल्लाह की शरीयत से फैसला कीजिए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात सुनने के बाद कहा, वल्लज़ी नफ्सी बियदी लाअफ़दियन बैनकुमा बिकिताबिल्लाह अलवलीदतु वलगनम रद्दुन वअलबनिका जल्दु में वतग़रीबु आम, कहा कि कसम उसकी जिसके हाथ में मेरी जान है, मैं जरूर भी जरूर तुम दोनों के दरमियान, लड़के वाला और जानी औरत वाला, तुम दोनों के दरमियान अल्लाह की किताब से फैसला करूंगा, इसका एक माना है अल्लाह की शरीयत से फैसला करूंगा, लौंडी और बकरियां रद्द हैं वापस, जो लौंडी दिया है वो 100 बकरियां ये रद्दुन वापस है, कैंसिल किया, गर्चे हो चुका, और तुम्हारे बेटे पर 100 घोड़े और 1 साल की तकरीब है गांव से बाहर निकालना है, उग्दु या उनेस, इलम रातिहादा ए उनेस, तुम इसकी बीवी के पास,
इसके बारे में जना की तोहमत थी उसके पास जाओ, फैन तरफत फर्जू मां अगर इतराफ कर ले तो उसको रजम कर दो। रावी ने कहा कि फ़कदा अलिया, उसके पास गए फातरफत, उसने इतराफ कर लिया। फ़ामर अबिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरोजमत, रसूलुल्लाह सल्लम उसके बारे में रोक दिया तो उसको रजम कर दिया। इस वाक्य से मालूम हुआ कि अगर गलत फैसला हो भी गया है, लोग आपस में कर लिए हैं तो मान लो आपस फैसला कैंसिल, शरई फैसला उसके बाद, और ये उन लोगों की तौबा भी होगी और आखिरत की निजात के लिए ये बेहतरीन कदम होगा। गलती हो गई तो उसको बाकी रखो, ऐसा नहीं, बल्कि अगर बाप ने कर दिया औलाद को मालूम हो गया तो औलाद जो है हाथ दे दे, अपने बाप को जहन्नम से बचाए, और जो माल उनके लिए हराम था वो उसको हलाल न करे, उनको दे दे, नहीं कर सकते तो जाके माफी मांगे, अगर वो छोड़ दे माफ कर दे तो तब भी निजात हो जाएगी। बाज़ इलाकों में, हिंदुस्तान के बाज़ इलाकों में मामला ऐसा है कि जिना का वाकया होता है, उसके बाद जो जानी होता है वही मार खाता है, मार भी खाता है और उससे 25-50 हज़ार जो गांव के सरदार लोग हैं लेते हैं, खाते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, तब उसको छोड़ते हैं। ये सरासर बातिल है, ये नाजायज है, ये मैंने कई बार सुना है और ये हकीकत है, वहां कई साल पहले सुना था, ये अल्लाह के दीन के मुकाबले में नया कानून जो है ईजाद किए हैं। तो जानी फंसा हुआ है उसको मारो पीटो और पैसा लो, मजबूर हो गए मार से बचने के लिए, चाहे लोगों को चुप कराने के लिए वो दे देता है, दे करके हराम माल खाते हैं, कोई भी हो, चाहे वो उलमा हो चाहे अवाम हो। और अल्लाह ताला ने जो कहा ये अंजाम के लिहाज से सबसे बेहतर सबसे अच्छा है, ये कुछ भी नहीं हुआ दुनिया में सब चला गया, आखिरत में इसका अंजाम बहुत बेहतर, अल्लाह की रजामंदी मिलेगी। और अल्लाह ताला ने आयत के आखिर में कहा अगर तुम अल्लाह पर रोज़े आखिर पर ईमान रखते हो, अल्लाह पर ईमान रखते हो तो अल्लाह की बात मानो, ये अल्लाह पर ईमान का तकाजा है, रोज़े आखिर पर ईमान रखते हो तो रोज़े आखिर के हिसाब से डर डर के ये काम कर लो ताकि क़यामत के दिन हिसाब के दिन तुम न फंसो। अंजाम के लिहाज से अच्छा है, कोई भी शरीफ फैसला कराने वाला आखिरत में अफसोस नहीं करेगा, आखिरत में खुश होगा कि अल्लाह के फरमान पर अमल किया, अपना फरीजा अदा किया और हराम से अपने आप को बचाया। जो गैर शरीफ फैसला कराने वाले हैं वो अपनी फिक्र करें। आगे बढ़ते हैं, लसुल्फा में अल्लाह तुतिया अहदन फी मासियतिल्लाह वलव काना अमीरन। अन अलीन अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बअथ जैशन व अमर अलैहिम रजुला فأوقد نارا وقال ادخلوها فأراد الناس أن يدخلوها وقال الآخرون إنا قد فرغنا منها فذكر ذلك للرسول صلى الله عليه وسلم فقال للذين أرادوا أن يدخلوها لو دخلتموها لم تزالوا فيها إلى يوم القيامة وقال للآخرين قولا حسنا وقال لا تعد في معصية الله إنما التعد في المعروف متفقون عليه واللفظ لمسلم رقم حديث البخاري 57200 و7000 رقم حديث مسلم 40800 आठवां उसूल है कि तुम अल्लाह की नाफरमानी में किसी की इताअत ना करो, अगरचे वो अमीर हो, हाकिम हो। वो काम जिसमें अल्लाह की नाफरमानी हो, किसी की इताअत नहीं, बाप हो, भाई हो, बीवी हो, शौहर हो, अगरचे हाकिम वक्त, क्योंकि कोई भी हुक्म देने वाला अल्लाह के खिलाफ हुक्म देने वाला अल्लाह से बड़ा नहीं है, अल्लाह के बराबर भी नहीं और अल्लाह से बड़ा दूर भी नहीं। और उसकी हुकूमत भी आरजी है, कोई हाकिम भी हो तो उसकी हुकूमत भी आरजी है, रोजाना थोड़ी हाकिम रहेगा, कोई रोजाना हाकिम रहने वाला नहीं, यहाँ की सरकारें आती जाती हैं।
अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर भेजा, मुजाहिदीन की जमात रवाना की, वअम्मर अलैहिम रजुलन फाक़दना, और उनके ऊपर एक आदमी को अमीर कमांडर मुकर्रर किया, चुनांचे उसने आग जलाई और कहा इसमें दाखिल हो जाओ। चुनांचे कुछ लोगों ने इरादा किया कि उसमें दाखिल हो जाए आग में, और दूसरों ने कहा कि हम इससे भागे, आग से भागे हैं। इसका जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों से कहा जिन्होंने आग में दाखिल होने का इरादा किया था, अगर तुम उसमें दाखिल होते तो उसमें हमेशा रहते क़यामत के दिन तक। और दूसरे लोगों से अच्छी बात कही, तारीफ की और कहा अल्लाह की मासीयत में कोई इताअत नहीं है, बेशक इताअत भले काम में है। ये रिवायत मुख्तसर है, असल में इसकी तफसीली रिवायत बुखारी मुस्लिम में आई है। तफसीली रिवायत में एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर भेजा, एक आदमी को अमीर कमांडर मुकर्रर किया और उनको हुक्म दिया कि इस मौबादी अपने अमीर की बात मानना और सुनना, इतना किया। तफसील नहीं कहा कि किस चीज़ में मानना किस चीज़ में नहीं मानना, वाज़े है अमीरुल जैश है, मुस्लिम कमांडर है, जाहिर सी बात है कि अल्लाह उसके रसूल का ही हुक्म देगा, उसके खिलाफ नहीं करेगा। तो नबी सासिम ने कह दिया इसमें वाती हूँ, उसकी बात सुनना और मानना। जाने के बाद किसी बात पर कमांडर को गुस्सा आ गया, उन्होंने गुस्सा दिला दिया, गुस्से में उन्होंने हुक्म दिया कि जलाने वाली लकड़ियां सूखी लकड़ियां जमा कर, उन्होंने जमा कर दिया। अमीर की बात माननी है, उसके बाद कहा आग जलाओ, आग जलाए, उसके बाद कहा कि दाखिल हो कुछ जाए नहीं, जल के मर जाओ। लोग परेशान हो, कोई ये देख रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इस मौ आती हूँ बात सुनना और मानना, तो इस पर अमल करने के लिए अच्छी नीयत से अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में अमीर की इताअत करने के लिए वो आदमी कूदना चाहते हैं, इतना जज्बा था, मगर इल्म की कमी थी। दूसरे लोगों ने कहा कि हम आग से यानी जहन्नम की आग से भागे हैं, तो ये भी आग है, हम इसमें नहीं जाएंगे। दो जमात बन गई, जिन्होंने आग में दाखिल होने का इरादा किया, दूसरे मुखालफत करते रहे, नहीं कूदे, अल्लाह ने सलामत रखा, आग बुझ गई, मामला खत्म हो गया, अमीर का अमीरुल जैश कमांडर का गुस्सा भी चला गया, वो भी बुझ गया। मदीना आए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ मामले को पेश किए, फरुद्दू अल्लाह व रसूल, इख्तलाफ हुआ अल्लाह रसूल की तरफ, फिर इस पर अमल किए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही। जिन लोगों ने दाखिल होने का इरादा किया था वो उनके बारे में कहा अगर उसमें दाखिल होते तो क़यामत के दिन तक उसमें हमेशा रहते, खुदकुशी करने वाला अपनी खुदकुशी में ही रहेगा, जल के मर जाते हो तो खुदकुशी है ये, जलती हुई आग में कूद करके जान देना ये तो खुदकुशी है, ऐसे उसी में पड़े रहते हैं, इताअत नहीं होती है। लेकिन दूसरे लोगों से कहा, अच्छी बात कही, तारीफ की, जिन्होंने इनकार कर दिया था उनकी तारीफ की, वो जाहिर कमांडर की इताअत नहीं कर रहे थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ की और कायदा बयान किया, ला ताअत फी मासियतिल्लाह इन्नमा ताअत फी मारूफ, अल्लाह की मासियत में कोई इताअत नहीं, अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं। अल्लाह ताला ने अपने दीन में जान देने से, खुदकुशी करने से, जलकर मरने से मना किया है, उसकी सख्त सजा बयान किया है, कबायर में से है, हराम किया है तो ये गुनाह का काम है। लिहाजा अमीर हुक्म दे, कोई भी हुक्म दे, अल्लाह उसके रसूल की तरफ से अमीर की इताअत है, मगर अल्लाह की नाफरमानी में नहीं, अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं। इताअत जायज काम, मारूफ माने भला काम, सही काम में, सही काम में काम का हुक्म दे तो उसकी इताअत करेंगे। इससे मालूम हो गया कि
किसी भी गलत काम में, किसी भी गलत काम में, हराम काम में, गुनाह में किसी को इजाज़त नहीं। ये गोल्डन फार्मूला है, याद रखिए, ला तादफी मासीतिल्ला, एक गोल्डन रूल है। ये इतने जरायम जो दुनिया में अंजाम पाते हैं, इसमें अगर लोग अल्लाह की मासीत में कोई इताअत नहीं, कोई दूसरे का साथ ना दे, तो पहले उठने वाला वो अपनी मौत मर जाएगा। चोरों की जमात, डाकुओं की जमात, रिश्वतखोरों की जमात, कातिलों की जमात, जानियों की जमात, तरह तरह के मुजरिमीन हैं। अगर कोई भी जिससे तलब किया जा रहा है ये काम करो, सपोर्ट ना करे, इताअत ना करे अल्लाह की नाफरमानी में, तो कितनी जिंदगियां बच जाएंगी, कितने माल महफूज रहेंगे, और कितने गुनाह का इरादा करने वाले मदद ना मिलने की वजह से, हुक्म ना मानने वाले की वजह से वो नहीं कुछ कर पाएंगे। बहुत अजीम कायदा है ला तादफी मासीतिल्ला। एक हाकिम भी कुछ ना कर सके, एक हाकिम अगर अल्लाह की नाफरमानी का हुक्म दे और सारे लोग इनकार कर दे, कुछ नहीं कर पाएगा वो, बल्कि डर जाएगा वो कि सारे लोग मेरे खिलाफ हैं। बहुत अजीम कायदा है, और ये अपने घर के अंदर अपनी औलाद को भी बता के रखना चाहिए, ये कायदा याद करना चाहिए, अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं है, ताकि अगर कभी शैतान के वसवसे में मुबतला होकर के अपनी औलाद को गलत काम का हुक्म दें, तो औलाद बोल दे अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं है। बाप किसी से झगड़ा कर रहा है, जुल्म कर रहा है, और अपनी औलाद को हुक्म दे रहा है कि इसको मारो, तो औलाद बोल दे अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं। बाप कहे जाओ सिगरेट लेकर के आओ, बच्चे को मालूम है कि सिगरेट पीना हराम है, वो बोल दे अल्लाह की नफरत कोई दर्द, मैं आपकी बात नहीं मानता, खानदान के फुल आदमी ने ये किया वो किया, ऐसा कर दो ऐसा कर दो, कुछ नहीं, अल्लाह की इताअत, अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत नहीं। वो वही इरादा, वहीं से वही खत्म हो जाएगा और औलाद सेफ रहेगी। कितने लोग हराम काम करते कराते हैं, हराम तिजारतें होती हैं, उनमें लोग अफराद को ढूंढते हैं। लोग इस बात को याद रखें और बोलते हैं हराम काम में हम आपकी बात नहीं मानेंगे। वो साहूकार और सेठ वहीं रह जाए, कोई कंपनी वाला बोलते इतना इंटरेस्ट का पैसा फलां से लेकर क्या हो, इतना उधार था दिया नहीं, इतना सूद बनता है लेकर क्या हो, क्या करते, हम नहीं लाते, हम ये काम नहीं करेंगे, नौकरी से निकालना निकाल, कितने को निकालेगा। हर आने वाला इस बात पर अटल रहे कि अल्लाह की नाफरमानी में इताअत नहीं करनी है, कितने को निकालेगा, क्या करेगा, वो अकेला कंपनी तो नहीं चला पाएगा। ये बहुत अजीम कायदा है, गोल्डन रूल, अपने घर में भी सिखा के रखें, अपने माता पिता को सिखा के रखें, ताकि वो भी गुनाह से बचे, हम भी गुनाह से बचे, वरना कभी जोश में होश खो देंगे तो फिर गुनाह के रास्ते पर चल पड़ेंगे, और बाज गुनाह ऐसे होते हैं कि कदम रखने के बाद आगे बढ़ते चले जाते हैं। शरई कायदा है, सूरह मायदा में गालिबन अल्लाह ने फरमाया तआवनु अल बिर व तक्वा व ला तआवनु अल इस्म व अल उदवान, नेकी और तकवा पर एक दूसरे की मदद करो, गुनाह और हद से तजावुज पर एक दूसरे की मदद नहीं करो, मदद के नाम से भी नहीं, नौकरी के नाम से भी नहीं, किसी नाम से नहीं, कोई तामन नहीं। और सबसे बड़ा जुर्म, सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है। घर वाले कहे फला फला दरगाह पे जा करके ये करके आओ, फला मजार पे जाके ये करके आओ,
अल्लाह की नाफरमानी में कोई इदारा नहीं। बाप हैं, बाप अल्लाह से बड़े नहीं। बाप भूखा रखे रख सकता है, मगर अल्लाह जब रिस्क देना चाहेगा तो नहीं छीन सकता, घर से निकाल देगा, अल्लाह कहीं भी रिस्क देगा। कोई मुकरह हो, किसी को जान की धमकी दे करके किसी चीज पर मजबूर कराया जाए कि ये काम करो, ये गुनाह का काम करो वरना तुम्हारी जान मार देंगे, तो वहां जान बचाने के लिए गुंजाइश, लेकिन वो भी दूसरों की जान लेकर के नहीं कि इसकी जान मारो नहीं तो तुम्हारी जान मार देंगे तो कितनी भी जान मार दोगे। कुफरी या काम पर मजबूर किया जा रहा है जान बचाने के लिए गुंजाइश है। इल्ला मन उकरे वकल वो मुतमईन बिल ईमान, सूरह नहल आयत नंबर 106 में अल्लाह ने मन कफर बिल्लाह मिन बाद ईमान इल्ला मन उकरे वकल वो मुतमईन बिल ईमान, जो अल्लाह के साथ कुफ्र करेगा अपने ईमान के बाद, मगर वो शख्स जो मजबूर किया गया इस हाल में को उसका दिल ईमान पर मुतमईन है, दिल में ईमान है, वो राजी नहीं है उस पर, मजबूर कर दिया गया। ولكن من شرع بالكفر صدرا فعليه غضب من الله ولهم عذاب عظيم, لیکن جو شرع صدر کے ساتھ کفر کرے گا کھلے دل کے ساتھ ایسے لوگوں پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے عذاب عظیم ہے. تو شاید یہ ہے کہ جو مجبور کر دیا کہ اس کا دل ایمان پر مطمئن ہو وہ معذور ہے, بس اللہ کی اطاعت, اللہ کی نافرمانی میں کوئی اطاعت نہیں, کچھ بھی اطاعت نہیں, कुछ भी इताअत नहीं। इसमें यह बात भी आती है कि थोड़ा भी नहीं, चलो ये काम बार बार नहीं करना, एक बार तो कर दो, नहीं थोड़ा सा कर दो वो भी नहीं, कुछ भी इताअत नहीं, इताअत की इब्तिदा भी नहीं, हमेशा भी नहीं, थोड़ी भी नहीं, ज्यादा भी नहीं, लोगों के सामने भी नहीं, खुफिया भी नहीं, किसी भी हाल में। اللہ سنتا سے اللہ تعمل الا بما ثبت في الدين اتبعوا ما انزل اليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه اولياء قليلا ما تذكرون الاعراف 3 عن عائشه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد رواه مسلم رقم الحديث 18 700 نوع اصول یہ ہے کہ تم عمل نہ کرو مگر اس چیز پر جو دین میں ثابت ہے, عمل نہیں सेवाए उस अमल के जो दीन में साबित है। इसके लिए जानना पड़ेगा कि फला अमल दीन में साबित है कि नहीं। शरई अमल करना है तो शरीयत में उसका सबूत चाहिए, तो पहले सबूत जानो, सिर्फ ये नहीं कि सुन लिया, इल्म हासिल कर लिया, इस बात का इल्म कि ये शरीयत में साबित है, ये कुरान में है, ये सुन्नत में है, ये इज्मा में है, ये मालूम होना चाहिए। अल्लाह ने कहा इत्तबिउ मा अंज़ले इलैकुम मिन रब्बिकुम, तुम लोग उसकी इत्तेबा करो जो तुम्हारी तरफ उतारी गई है तुम्हारे रब की जानिब से, जो रब की जानिब से उतारी गई उसकी इत्तेबा करो, दूसरी चीज की नहीं। आगे वजाहत कर दिया वला तत्तबिउ दुनिया औलिया कलील मा तज़क्करू, और उसके अलावा औलिया की इत्तेबा नहीं करो, जो औलिया बने बैठे हैं चाहे औलिया के नाम से हो चाहे किसी भी नाम से हो, जो जिम्मेदार बने बैठे हैं ये काम कर दो वो काम कर दो, उनकी इत्तबा नहीं करो, वो भी शरीयत में सबूत के मोहताज है, वो भी इस्लाम के पाबंद है। तुम लोग कम ही नसीहत पकड़ते हो, सुनते बहुत हो नसीहत बहुत कम पकड़ते हो, हम सारी जिंदगी में बहुत कुछ सुनते हैं, कितनी नसीहत है हर जुमा के खुतबे में कितने दूर, और नसीहत अमल कितना करते हैं। अल्लाह ने कहा तुम लोग बहुत कम नसीहत पकड़ते हो, नसीहत का मामला बहुत कम है, कमजोर है। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिसने कोई ऐसा अमल किया इस पर हमारा दीन नहीं है तो मर्दूद है, जिसने कोई ऐसा काम किया कोई अमल किया चाहे वो एक जिक्र ही क्यों ना, कोई ऐसा अमल किया इस पर हमारा दीन नहीं है, यानी जो हमारे दीन में नहीं है तो वो मर्दूद है, उसका हुक्म है मर्दूद, किसी की तरफ से हो ये नहीं कहा, दीन में सबूत चाहिए, दीन में सबूत नहीं
किसी की तरफ से हो, कितने लोगों की तरफ से भी हो, मर्दूद रद्द कर देंगे, कबूल नहीं कर सकते उसको। क्यों कहा? क्योंकि दीन वो है जो अल्लाह से है। इन्न दीन इंदल्लाह इस्लाम, बेशक दीन अल्लाह के नजदीक इस्लाम है। وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, जो इस्लाम के अलावा दीन चाहेगा तो वो हरगिज उससे कबूल नहीं किया जाएगा और आखिरत में खसारा हो जाने वालों में से होगा। जो दीन है साबित है वो मकबूल है, जो चीज दीन नहीं है उसको, उस पर दीन का स्टिकर लगा के, उसको दीन का नाम देकर के माने, दो ईद के अलावा तीसरी ईद का सबूत नहीं है उसको दीन का नाम देकर के करें, ये नहीं, ये मर्दूद है। दीन में सबूत चाहिए, हम दीन को मानने वाले हैं, दीन अल्लाह उसके रसूल से, अल्लाह उसके रसूल से सबूत चाहिए फला फला के कौन से, वही यकीन के बाद जो दीन में साबित है वो वही है, अल्लाह ने जिब्रील के जरिए भेजा है, इसमें अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की नहीं है, फजाइल है, जो भी है वो वही है। वही के साथ दूसरी चीज मिक्स नहीं की जा सकती, अल्लाह की वही के साथ इंसान की बातें, इंसान की तहकीकात, इंसान की फजीलतें, इंसानी चीजें उसके साथ मिक्स नहीं कर सकते, क्योंकि कोई भी चीज वही नहीं बन सकती। वही वही है जो जिब्रील लेके आए, जो जिब्रील नहीं लेके आए उसको कैसे वही का दर्जा देंगे? दीन बनाने का मतलब क्या, हम वही मान रहे हैं उस बिल्ला, तो उसकी गुंजाइश नहीं है। अल्लाह ने सूरह अनाम की आयत नंबर 50 में कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इकरार कराया, कुल ला अकुलु लकुम इन्दी खज़ाइनुल्लाह वला अअलमुल गैब वला अकुलु लकुम इन्नी मलक इन अत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैय कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीर अफला ततफक्करून। आप कहिए मैं तुम लोगों से ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, कुछ लोग तो इसके खिलाफ भी मानते हैं अल्लाह के खजाने सब नबी के पास हैं। कहिए मैंने तुम तो नहीं बोलता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं और मैं गैब नहीं जानता, और नहीं मैं ये कहता हूं कि मैं कोई फरिश्ता हूं। इन अत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैय, मैं इत्तबा नहीं करता हूं मगर उसकी जो मेरी तरफ वही की जाए, ये नबी शासन का माना जाए। मैं इत्तबा नहीं करता हूं मगर उस चीज की जो मेरी तरफ वही की गई, जो नबी शासन की तरफ वही की गई उसी पर नबी शासन भी अमल करने वाले, और उसी पर अमल सारी दुनिया से मतलब है। जो नबी शासन की तरफ वही नहीं की गई वो नहीं। सूरह आराफ की आयत नंबर 203 में कहा, कुल इन्नमा अत्तबिउ मा युहा इलैय मिन रब्बी, कहो बेशक मैं उसकी इत्तबा करता हूं जो मेरी तरफ वही की जाती है मेरे रब की जानिब से। ये मनहज है नबी सल्लम का जो अल्लाह ने सिखाया। सूरह यूनुस की आयत नंबर 108 में अल्लाह ने फरमाया, वत्तबे मा युहा इलैक वस्बिर, तुम्हारी तुम उसकी इत्तबा करो जो तुम्हारी तरफ वही की जाती है और सब्र करो। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 1-2 में कहा, वत्तबे मा युहा इलैक मिन रब्बी, उसकी इत्तबा करो जो तुम्हारी तरफ वही की जाती है तुम्हारे रब की जानिब से, और ये सूरह आराफ में कहा है। इन आयतों के बाद और हदीस के बाद बिदअत की गुंजाइश नहीं, क्योंकि बिदअत दीन के अंदर नई चीज है जिसको, जो रब की तरफ से नहीं आई है, जिसको जिब्रील ने नहीं पहुंचा है, जो वही नहीं बनी। इन आयतों में बिदअत की जड़ कट जाती है, शर्त यह कि आदमी जाने कि ये वही है या नहीं है, ये कुरान में है या नहीं है, सुन्नत रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है साबित है या नहीं। इस्लाम ने बिदअतों की जड़ काट दिया, और ये वो चीज है, ये वो चीज है जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर खुतबे जुमा में बोलते थे, हर नई चीज बिदअत है और हर बिदअत गुमराही है। एक कायदा और पढ़ लेंगे,
على سلو العاشر ألا تعمل عملا شرعيا إلا على كيفية الشرع عن البراء قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم يوم النهر قال إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننهر فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا ومن ذبح قبل أن يصلي فإنما هو لحم عجله لأهله ليس من النسك في شيء فقام خالي أبو بردة بن نيار فقال يا رسول الله أنا ذبحت قبل أن أصلي وعندي جذعة خير من مسنة قال اجعلها مكانا أو قال اذبحها ولن تجزي جذعة عن أحد بعدك متفق عليه واللفظ للبخاري رقم حديث البخاري 68 ورقم حديث مسلم 61 دسواں اصول یہ ہے کہ تم کوئی شرعی عمل نہ کرو مگر شرعی کیفیت پر شرعی عمل اللہ کے لیے کرنا ہے اللہ کے لیے اخلاص کے ساتھ کرنا ہے لیکن یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اگر شرعی عمل کی کچھ خاص کیفیت ہے تو اس کیفیت کے مطابق ہی شرعی عمل کریں ورنہ وہ عمل برباد ہو سکتا ہے مثال اس میں ہے جو اس کی دلیل ہے برا بن عازب سے روایت انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو قربانی کے دن عید الاضحیٰ کے دن خطبہ دیا کہا بے شک پہلی چیز جس سے ہم اپنے اس دن میں ابتدا کریں گے یہ ہے کہ ہم صلاۃ ادا کریں گے یعنی عید کی صلاۃ پھر ہم لوٹیں گے اور قربانی کریں گے پہلا کام یہ کہ صلاۃ عید پھر واپس لوٹ کر قربانی بعد میں صلاۃ عید کے بعد فمن فعل ذلك فقد اصاب سنتنا تو جو شخص یہ کرے گا وہ ہماری سنت کو پالے گا صلاۃ عید پھر قربانی اور جو شخص صلاۃ سے پہلے ہی قربانی کرے گا تو یقیناً یہ گوشت ہے جس کو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے جلدی کیا ہے لیس من اس کے پیچھے قربانی میں سے کسی چیز میں نہیں ہے ترتیب بدل دیا دین سنت پہلے صلاۃ عید بعد میں قربانی لیکن کسی نے ترتیب اگر بدل دی پہلے قربانی بعد میں صلاۃ عید نیک کام میں جلدی کر دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو پہلے صلاۃ ادا کرے گا پھر قربانی کرے گا وہ ہمارے طریقے کو پالے گا لیکن جو پہلے ذبح کرے گا صلاۃ سے پہلے تو اس کی قربانی کا حکم کیا ہے گوشت ہے جس کو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے جلدی کیا ہے اتنا ہے کہ حلال ہے جائز ہے لیکن قربانی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے قربانی نہیں ہوئی کتنا بڑا بھی جانور کتنا مہنگا بھی جانور کتنی بھی قربانی کر دیا سب کچھ ہے یہ بیان کیا تو برا بن عازب نے کہا میرے ماموں ابو بردہ بن نیار کھڑے ہوئے عید کے خطبے میں صحابی کھڑے ہوئے کہا اللہ کے رسول انا ذبحت قبل ان اصلی میں نے صلاۃ ادا کرنے سے پہلے ذبح کر دی قربانی کر کے آیا ہوں دوسری روایتوں میں ہے کہ جانتے تھے کہ کھانے کھلانے کا دن ہے پڑوسیوں غریب پڑوسیوں کو گوشت دینے کے لیے ذبح کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے مطابق ان کی قربانی نہیں ہوئی حلال ہے قربانی سے کوئی تعلق نہیں اس کا سن لیے صبر کیے لیکن کہے وعندی جزا تم خیر مسنہ اور میرے پاس ایک جزا ایک سال کا جانور ہے بکرا ہے جو مسنہ دانت والے جانور سے بہتر ہے عید الاضحیٰ کی قربانی میں وہ جانور چاہیے جس کے جو دانت آپ سامنے کے دودھ کے دانت جو باریک ہوتے ہیں گر گئے اس کو فنیا بھی کہتے ہیں سامنے کے دودھ کے دانت گر گئے ہوں یا آ چکے ہوں دونوں صورتوں میں وہ دانتا ہو گیا ابھی جزا نہیں ہے جزا اس سے پہلے جوان جانور جزا مانے جوان جانور لیکن دانت گرنے سے پہلے یہ عمر ہے جانوروں میں کسی کا ایک سال میں کسی کچھ پہلے کسی کا کچھ بعد میں گرتا ہے تو میرے پاس مسنہ نہیں ہے جزا ہے مسنہ دانتا کی قربانی تو ہو چکی ذبح کر دیا لیکن قربانی ہوئی نہیں جزا ہے کہ اجعلھا مکانھا اس کو اس کی جگہ کر دو پہلی جو قربانی نہیں ہوئی اس کی جگہ کر دو یا یہ کہا کہ اس کو ذبح کرو اور کوئی جزا تنبیہ کر دیا کہ یہ ان کے ساتھ خاص ہے وہ بردہ کے ساتھ کوئی جزا کسی کی طرف سے تمہارے بعد ہرگز کافی نہیں ہوگا
की जजा कुर्बानी का जानवर नहीं है, मुसीना फनिया दाँता जानवर कुर्बानी का है, ये इनके लिए खास है अल्लाह की तरफ से। मेरी सभी जबान है, शाहिद ये है कि सहाबी हैं, मोमिन हैं, मुखलिस हैं, अच्छी नीयत से उन्होंने ज़बह किया, लेकिन शरई कैफियत में गलती हो गई। सलात ईद के बाद ज़बह करना था, सलात ईद से पहले ज़बह कर दिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी कुर्बानी को गोश्त करार दिया, कुर्बानी से कोई ताल्लुक नहीं, अमल बर्बाद हो गया। कुर्बानी नहीं हुई, कुर्बानी नहीं हुई तो कुर्बानी का सवाब भी नहीं। तो शरीयत के गैर शरीय कैफियत पर अमल करने से अमल ज़ाया हो सकता है। सिर्फ मुखलिस होना काफ़ी नहीं है, ये हदीस इस बात की दलील है, किस्सा इस बात की दलील है कि इखलास के साथ इबादत का सुन्नत के मुताबिक शरीय कैफियत के मुताबिक होना बहुत ज़रूरी है। कुछ और मिसालें मैं दे करके दरस को बंद करता हूँ। इसके पहले गुजर चुकी है मेरी इर्ज़ फसल फ़ैन कलम तो सल, साहबी सलात पढ़े, मुखलिस हैं, अल्लाह की बात कर रहे हैं, मगर नबी सासू की सलात को देख के बोलते हैं लौटो सलात पढ़ो, तो तुमने सलात नहीं पढ़ी, तीन बार कर दिया, तीन बार में भी एक बार भी नहीं मकबूल। फिर उनको सिखाया, शरई कैफियत के खिलाफ पढ़ रहे थे, तीनों सलात चली गई होगी। सुन नबी दाऊद में 855 नंबर पे अबू मसूद बदरी की हदीस है, कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ला तुजो सलातुर रजुल हत्ता युकीम ज़हरहु फी रुकू सुजूद, आदमी की सलात काफ़ी नहीं होगी, किफ़ायत नहीं करती, यहाँ तक कि अपनी पीठ रुकू और सुजूद में सीधी करे। रुकू में पीठ सीधी होगी, सजदे में पीठ सीधी होगी तो सलात होगी, नहीं तो नहीं होगी। कितने लोग हैं कैसे भी पढ़ते हैं, ला तुजो सलातुर रजुल हत्ता युकीम ज़हरहु फी रुकू सुजूद, आदमी की सलात काफ़ी नहीं होगी, किफ़ायत नहीं करेगी, यहाँ तक के रुकू और सुजूद में अपनी पीठ सीधी करे। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, किसी मुफ्ती का फतवा नहीं है, याद रखें। और जो फास्ट सलात पढ़ते हैं वो सबसे पहले सोचे कि उनकी पीठ सीधी होने का चांस हो, मिलता है कि नहीं मिलता है। और कुछ वैसे हैं कि थोड़ा सा झुक गए तो हो गया, जो मंजूर हैं उनके लिए गुंजाइश है, क्योंकि फतकुल्ला मसलता तो जितनी ताकत रहे तो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, उससे ज़्यादा उनको ताकत नहीं है, लेकिन कोई गफलत में करे तो उसकी सलात नहीं होती। इसके अलावा तिलावत कुरान एक इबादत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू और सजदे में कुरान पढ़ने से मना किया। अगर कोई रुकू और सुजूद में कुरान पढ़ता है तो वो गुनाहगार होगा, सिर्फ यही नहीं कि सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया, हराम काम कर रहा है वो, सिर्फ कैफियत बदल गई। जिस कुरान पर उसको अजर मिलेगा तिलावत पर, उसको उसने गलत जगह पढ़ दिया, रुकू में पढ़ा या सुजूद में पढ़ दिया, चाहे इमाम हो चाहे मुख्तदी। इमाम साहब के लिए जायज़ नहीं है कि अगली रकात के लिए सजदे में जाकर तैयारी करें, ये मसला आता है, सजदे में अगली रकात की तैयारी की इजाज़त नहीं है। ये तरावी पढ़ाने वाले जान लें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मना किया है। सही मुस्लिम में ये रुकू और सजदे में कुरान पढ़ने को मना था, सही मुस्लिम 479। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अला व इन्नी नुहीतु अन अक्रअल कुरान राकिअ अव साजिदा, खबरदार और बेशक मुझे मना किया गया है कि मैं कुरान पढूं रुकू की हालत में या सजदे की हालत में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी जायज़ नहीं, दूसरे के लिए भी नहीं। एक और मसला, नफली सौम और तहज्जुद तो नफल है, नफली सौम दोनों फजीलत वाली चीज़ें हैं, लेकिन जुमा की रात में ख़ास करके तहज्जुद पढ़ना, जुमा के दिन ख़ास करके नफली सौम रखना ममनू है। इबादत अपनी जगह, कैफियत, कोई जुमा को ख़ास करके नफली सौम रखता है, जुमा की रात में ख़ास करके तहज्जुद पढ़ता है, ममनू है, नबी से मना किया, गुनाहगार होगा। जुमा कोई तहज्जुद नहीं पढ़ने वाला है, जुमा की रात सोच करके उठे सो जाए, गुनाह से बचा रहे।
सही मुस्लिम में 1144 1144 में अबू हुरैरा की हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ला तख्तसु लैलतल जुमा बिक़ियाम मिन बैन अल्लयाली वला तख्सु यौम अल्जुमा बिसियाम मिन बैन अल्लयाम इल्ला यकुन फी सुन्नि हसूम अलैकुम। जुमा की रात को ख़ास नहीं करो रातों के दरमियान में से क़याम के साथ तहज्जुद के साथ, और जुमा के दिन को ख़ास नहीं करो दिनों में से सौम के साथ, मगर यह कि कोई ऐसे सौम है जिसको तुम में से कोई रखता है, किसी की आदत है डेली तहज्जुद पढ़ने की, जुमा की रात में भी पढ़ो, वो 13, 14, 15 को सौम रखता है, नफली सौम रखता है, जुमा का दिन पढ़ गया रखे, सौम दाऊदी रखता है, एक दिन रखता है एक दिन छोड़ता है, जुमा का दिन पढ़ गया रखे। लेकिन जो नहीं रखता है उसके लिए नहीं, शरीर कैफियत की वजह से इजाजत नहीं है। एक मिसाल दे दो, मिसालें बहुत हैं। वली की इजाजत के बगैर निकाह, वली की इजाजत के बगैर निकाह, निकाह शरई अमल है, निकाह मतलूब है, कुरान सुन्नत में बयान किया गया है, लेकिन वली की इजाजत के बगैर लड़की या औरत निकाह कर ले या लोग उसका निकाह करा दे, निकाह बातिल है, सब सही, लेकिन यहाँ कैफियत बदल गई। मुसनद इमाम अहमद में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए, अय उमराती नकात बगैर इतने मवालीहा फनिका हुआ बातिलुन सलासन, जो औरत अपने वली की इजाजत के बगैर निकाह करती है उसका निकाह बातिल है, तीन बार कहा बातिल है बातिल है बातिल। काफ़ी है, खुलासा ये कि शरई अमल शरई कैफियत पर होगा तो मकबूल होगा, और उसके लिए शरई कैफियत जानना ज़रूरी है। आधा अमल आधा इल्म हासिल किया आधा छोड़ दिए, हो सकता है गलती हो जाए, शरई अमल सीखें शरई कैफियत के साथ और दलील के साथ, ये बेहतर है, इल्म भी सही इल्म भी मिलेगा और अमल भी सही होगा। शरई कैफियत न जानने और वैसे ही अमल कर देने से अमल बर्बाद हो जाएगा, जैसे सहाबी की कुर्बानी इखलास के बावजूद अल्लाह की नियत करने के बावजूद ज़ाहिर हो गए। अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हमें सही इल्म दे और सही पर इखलास के साथ उसूलों के साथ अमल करने की तौफीक बख्शे। अल्लाह हम सबकी मग़फ़िरत फ़रमाए, आमीन। वाख़िरु दुआना बिललाहि रब्बिल आलमीन।